स्टडी पॉइंट। देखिए दोस्तों, आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ रेलवे एग्ज़ाम के लिए स्पेशल करंट अफेयर्स जो आगामी रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम होने वाले हैं। उसके अलावा असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन, एसएससी के एग्ज़ाम और पीएससी, एमपीपीएससी, यूपीपीसीएस, समीक्षा अधिकारी, पुलिस एग्ज़ाम, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है दोस्तों। टॉप 50 करंट अफेयर्स मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से और लास्ट तक ज़रूर देखिए दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का वीडियो बिना देर किए हुए। तो सबसे पहला प्रश्न दोस्तों, भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता कवरेज बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? इसका आंसर है 76%, ठीक है। भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता कवरेज बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? 76%। अगला प्रश्न दोस्तों, किस देश के पूर्व हरफनमौला खिलाड़ी सुलेमान डिक अब्द का नीदरलैंड में निधन हो गया है? तो वो थे दक्षिण अफ्रीका के, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका के ये थे सुलेमान डिक, जिनका नीदरलैंड में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने हाल ही में अपने अपने क्षेत्रों में कार्य करने वाली कितनी महिलाओं को सम्मानित किया? आंसर 112 महिलाओं को, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों, किस राज्य में बाला साहब ठाकरे शहीद सम्मान योजना आरंभ की गई है? तो ये आरंभ की गई है महाराष्ट्र में, ठीक है। बाला साहब ठाकरे शहीद सम्मान योजना आरंभ की गई है महाराष्ट्र में, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय ने साइबर सुरक्षा को मजबूत करने के लिए कौन सी पहल लॉन्च की? वे साइबर सुरक्षित भारत, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय ने साइबर सुरक्षा को मजबूत करने के लिए कौन सी पहल लॉन्च की है? साइबर सुरक्षित भारत। दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है रेलवे को, जो ग्रुप डी एग्ज़ाम होने वाले हैं और रेलवे के जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप में भारत के शामिल होने के बाद कुल कितने सदस्य हो गए हैं? आंसर है 43, ठीक है। एजी में जो एजी है भारत में के शामिल होने के बाद अब कुल कितने सदस्य टोटल मेंबर हो गए हैं? 43। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस देश ने हाल ही में मनी लॉन्ड्रिंग के विरुद्ध विश्व के पहले सार्वजनिक रजिस्टर की घोषणा की है? तो वह है ब्रिटेन, ठीक है। किस देश ने हाल ही में मनी लॉन्ड्रिंग के विरुद्ध विश्व के पहले सार्वजनिक रजिस्टर की घोषणा की है? ब्रिटेन। अगला है, ब्लाइंड क्रिकेट विश्व कप में पाकिस्तान को हराकर लगातार दूसरी बार किस देश ने जीत हासिल की? तो भारत जो है लगातार दूसरी बार ब्लाइंड क्रिकेट विश्व कप में पाकिस्तान को हराकर लगातार दूसरी बार ये क्रिकेट विश्व कप जीत लिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नवीनतम विश्व टेबल टेनिस रैंकिंग में मानव ठक्कर कौन से स्थान पर पहुंच गए हैं? आंसर है दूसरा, ठीक है। जो अभी विश्व टेबल टेनिस रैंकिंग हुई है उसमें मानव जो ठक्कर हैं वो कौन से स्थान पर पहुंच गए हैं? दूसरे स्थान पर। अगला है बस 2018 के फिल्म फेयर पुरस्कारों में किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? आंसर है इरफान खान, ठीक। जो 2018 का फिल्म फेयर पुरस्कार है उसमें किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला दोस्तों? इरफान खान का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ऑक्सफैम ने हाल ही में किए गए सर्वेक्षण के अनुसार कितने प्रतिशत भारतीयों के पास देश के 73% संपत्ति मौजूद है? आंसर है 1%, ठीक। ऑक्सफैम ने भी हाल ही में एक सर्वेक्षण किया था, उसके अनुसार कितने परसेंट भारतीयों के पास देश की 73% संपत्ति है? 1%, ठीक है। अगला है, किसे विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का निदेशक नियुक्त किया गया है? आंसर है एस सोमनाथ का, ठीक है। जो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का निदेशक किसको नियुक्त किया गया है? एस सोमनाथ का। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन जो है अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न है, भारत और रूस के बीच किस सुपरसोनिक मिसाइल खरीद पर बातचीत शुरू की गई है? आंसर है S-400 ट्रफ, ठीक। भारत और रूस के बीच किस सुपरसोनिक मिसाइल खरीद पर बातचीत शुरू की गई है? S-400 ट्रफ। अगला है, फिल्म फेयर पुरस्कारों में हाल ही में किस बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड दिया गया है? किसे बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड? सुभाशीष भूटियानी, मुक्ति भवन, ठीक है। फिल्म फेयर पुरस्कारों में हाल ही में किसे बेस्ट स्क्रीन प्ले का अवार्ड दिया गया है? सुभाशीष भूटियानी। अगला है, हार्ड रिस्क प्रेगनेंसी पोर्टल किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? शुरू किया गया दोस्तों हरियाणा सरकार द्वारा, ठीक है। हाई रिस्क प्रेगनेंसी पोर्टल किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया हरियाणा गवर्नमेंट द्वारा, ठीक है। अगला दोस्तों, किस बॉलीवुड अभिनेता को स्विट्जरलैंड में विश्व आर्थिक मंच सम्मेलन में 24वें क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया? शाहरुख खान को, ठीक है। ये शाहरुख खान को जो दोस्तों स्विट्जरलैंड में अभी विश्व आर्थिक मंच सम्मेलन हुआ था उसमें 24वें क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया किसको? शाहरुख खान को।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, धावक सोलोमन डेक्सीना जिनोन हाल ही में मुंबई मैराथन पुरुष वर्ग में अपने खिताब अपने नाम किए, किस देश से संबंध रखते हैं? ये इथोपिया से। ठीक है, कहाँ से हैं ये? इथोपिया से। अगला है, ऑनलाइन लॉटरी लाने का प्रस्ताव हाल ही में किस राज्य सरकार ने रखा है? महाराष्ट्र ने। ठीक है, ऑनलाइन लॉटरी लाने का प्रस्ताव हाल ही में किस राज्य सरकार ने रखा? महाराष्ट्र ने। अगला है, आनंदीबेन पटेल को जो कि पूर्व गुजरात की मुख्यमंत्री थी, उन्होंने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल जो है के रूप में शपथ ली आनंदीबेन पटेल, जो कि पूर्व में गुजरात की मुख्यमंत्री थी। और इन्होंने जो है तो ओपी कोहली जो कि अतिरिक्त कार्यभार लिए हुए थे गुजरात के भी, तो इन्होंने अब आनंदीबेन पटेल एमपी की गवर्नर बन गई हैं। अगला है, किस देश के वैज्ञानिकों ने बहुत पतले इलेक्ट्रॉनिक स्किन टैटू विकसित किए हैं? जर्मनी ने। ठीक है, किस देश के वैज्ञानिकों ने बहुत पतले इलेक्ट्रॉनिक स्किन टैटू विकसित किए हैं? जर्मनी ने। भारतीय रेलवे बोर्ड द्वारा सबसे तेज चलाने वाली ट्रेन की घोषणा की गई, उसका नाम क्या है? ट्रेन 18। ठीक, अगला है, अंतर्राष्ट्रीय बांध सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन कौन सा राज्य कर रहा है? केरल। अंतर्राष्ट्रीय बांध सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन कौन सा राज्य कर रहा है? केरल। ठीक है, अगला दोस्तों, किसे चुनाव आयुक्त का पदभार सौंपा गया है? अशोक लवासा का। ठीक है, चुनाव आयुक्त पदभार किसको सौंपा गया? अशोक लवासा को। अगला है, वर्ष 2018 के महिला T20 वर्ल्ड कप का आयोजन देश कौन सा कर रहा है? वेस्ट इंडीज। ठीक है, अगला है, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने 2018 में भारत की विकास दर 7.4% होने का अनुमान लगाया है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने, IMF ने। ठीक है, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने 2018 में भारत की विकास दर 7.4% होने का अनुमान लगाया है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस राज्य के हाई कोर्ट ने सरकारों को दलित शब्द का इस्तेमाल करने पर रोक लगाई है? MP गवर्नमेंट ने। ठीक है, तो किस राज्य के हाई कोर्ट ने सरकारों को दलित शब्द का इस्तेमाल करने पर रोक लगाई है? तो MP हाई कोर्ट ने। ठीक है, अगला है, गुरदेव सिंह गिल को खेल मंत्री द्वारा सम्मानित किया गया, वो किस खेल से संबंध रखते हैं? फुटबॉल से। ठीक है, जो गुरदेव सिंह गिल हैं किस खेल से संबंध रखते हैं? फुटबॉल से। अगला है, नीरज बोरा का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंध रखते थे? अभिनय और निर्देशन में। ठीक है, हाल ही में नीरज बोरा का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? अभिनय और निर्देशन से। अगला है, लाइबेरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जॉर्ज वी को। ठीक है, लाइबेरिया का नया राष्ट्रपति के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? जॉर्ज वी को। अगला है, फेडरल रिजर्व ने ब्याज दरों में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? 0.25%। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, मुक्त व्यापार समझौता किन दो देशों के बीच हुआ है? मालदीव व चीन के बीच। मुक्त व्यापार समझौता किन दो देशों के बीच हुआ? मालदीव एवं चीन। अगला है, किस देश ने नेशनल FM चैनलों का प्रसारण बंद कर दिया? नॉर्वे ने। ठीक है, किस देश ने नेशनल FM चैनलों का प्रसारण बंद कर दिया है? नॉर्वे ने। अगला, एक निवास ऑनलाइन पोर्टल का अनावरण किसने किया? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी। ठीक है, अगला है, महाराष्ट्र सरकार ने पिछड़े वर्गों के लिए नॉन क्रीमी लेयर की सीमा कितने लाख तक बढ़ा दी? 8 लाख रुपए। ठीक है, जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उन्होंने जो OBC के लिए नॉन क्रीमी लेयर की सीमा कितने लाख तक बढ़ा दी है? 8 लाख। 11वें मंत्री स्तरीय विश्व व्यापार संगठन का सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? ब्यूनस आयर्स में। ठीक है, 11वें मंत्री स्तरीय विश्व व्यापार संगठन सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ब्यूनस आयर्स में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? नरेंद्र बत्रा को। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया? नरेंद्र बत्रा को। अगला क्वेश्चन है, सुशील कुमार ने जोहान्सबर्ग में चल रही कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक। सुशील कुमार ने जोहान्सबर्ग में चल रही कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक। अगला है, भारत ऑस्ट्रेलिया जापान त्रिपक्षीय वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया था? नई दिल्ली में। ठीक है, भारत ऑस्ट्रेलिया जापान त्रिपक्षीय वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एयरटेल और एयरटेल पेमेंट बैंक का नया eKYC लाइसेंस किस संस्था ने निरस्त किया? UIDAI ने निरस्त कर दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने किस देश को पोलियो मुक्त घोषित किया है? गैबोन को। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। जो ये WHO है वो किस देश को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है? गैबोन को। ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार ने कितने साल में अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में भाग ले रहे हैं? 3 साल बाद। ठीक है,
अगला प्रश्न दोस्तों, भारत ने दक्षिण अफ्रीका में आयोजित जोहान्सबर्ग चैंपियनशिप में कुल कितने पदक हासिल किए हैं? 10 पदक। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दुबई विश्व सुपर सीरीज फाइनल्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता? रजत पदक। अगला क्वेश्चन है, विजय दिवस कौन सी तारीख को मनाया जाता है? आंसर है 16 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, वुशु सांदा एशियाई चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक अपने नाम किए? आंसर है 10। ठीक। अगला क्वेश्चन है, किस देश में नेट न्यूट्रलिटी कानून वापस लिया गया? अमेरिका में। ठीक है, किस देश में नेट न्यूट्रलिटी कानून वापस ले लिया गया? अमेरिका में। अगला प्रश्न है, विश्वविद्यालय के लिए पायलट छात्र योजना किस देश ने विस्तारित की? ब्रिटेन ने। फिर अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के प्रसिद्ध बल्लेबाज रोहित शर्मा आईसीसी रैंकिंग में कौन से स्थान पर हैं? 5वें स्थान पर। ठीक है। अगला है, पंजाब रत्न अवार्ड किस अभिनेता को सम्मानित किया गया? सोनू सूद को। अगला है, एनजीटी का नया कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया? न्यायमूर्ति उमेश दत्तात्रेय साल्वी को। ठीक है, एनजीटी का नया कार्यकारी अध्यक्ष को नियुक्त किया गया? न्यायमूर्ति उमेश दत्तात्रेय साल्वी को। तो दोस्तों ये था टॉप 50 करंट अफेयर्स क्वेश्चन, जो कि रेलवे और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण था। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और करंट अफेयर्स रिलेटेड आप चाहते हैं कि मैं ऐसी